सीनियर सेकेंडरी स्कूल दक्षाई में आपदा प्रबंधन के अंतर्गत आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया गया, जिसमें सभी स्टाफ सदस्यों ने भाग लिया और बच्चों ने भी भाग लिया। आपदा न्यूनीकरण में बच्चों को जागरूक किया गया कि बच्चे यदि आपदा आ जाए तो कैसे कम से कम नुकसान हो जान माल का, उससे कैसे बचा जाए। तो मॉक ड्रिल कराई गई। इस पर स्टाफ की विभिन्न टीमें बनाई गई थी। हमारे डिजास्टर मैनेजमेंट के कोऑर्डिनेटर श्री देवीचंद जी, इनकी अगुवाई में मॉक ड्रिल कराई गई और मॉक ड्रिल में कुछ बच्चे घायल भी हुए मॉक ड्रिल में, और सभी टीमों ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया और उन घायल बच्चों का उपचार भी किया गया और बाद में विधिवत रूप से उनको सभी बच्चों को यह आश्वासन दिया गया कि जब भी कोई आपदा आए उस आपदा में कैसे बचा जाए और कैसे सुरक्षित
रिडक्शन डे के रूप में एक मॉक ड्रिल करवाई गई, जिसमें सबसे पहले तो हमने विद्यार्थियों में से 4 कमेटी बनाई, जिसमें पहली कमेटी इंफॉर्मेशन कमेटी थी, जिन्होंने इंफॉर्मेशन दी कि कितनी जो है बच्चे मिसिंग है। और दूसरी कमेटी सर्च कमेटी थी। सर्च कमेटी ने क्लासरूम में जाकर के बच्चों को आइडेंटिफाई किया कि कितने बच्चे बहुत ज़्यादा घायल है और कितने थोड़े कम है और कितने जो है थे जो माइनर जो है थे घायल हुए। तीसरी कमेटी में कुछ बच्चे जो है वो रेस्क्यू टीम में थे, जिन्होंने क्लासों में जाकर के जो हमारे घायल बच्चे थे उनको रेस्क्यू किया वहाँ से। और चौथी कमेटी मेडिकल कमेटी थी, जिसके हवाले जो रेस्क्यू कमेटी ने जो घायल बच्चे थे वो मेडिकल कमेटी के हवाले किए और उनका फिर वहाँ पे मेडिकल कमेटी द्वारा सफलतापूर्वक उनका इलाज किया गया। कुल जो बच्चे हमारे जो जिनकी कैजुअलिटी हुई या जिनको जो घायल थे वो 41 बच्चे थे जो घायल हुए, और उन घायलों को सफलतापूर्वक उनका जो मेडिकल टीम के द्वारा निरीक्षण किया गया और उनको जो है चेकअप करके उनको प्रॉपर उनकी पट्टियाँ, उनका जो भी दिक्कत थी उसको ठीक करने का प्रयास किया गया। कार्यक्रम बहुत अच्छा रहा और बच्चों ने बड़े चाव से इसमें हिस्सा लिया।